हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने पोको X7 Pro 5G फ़ोन में फ़ोटो क्लिक साउंड कैसे ऑफ़ कर सकते हैं और कैसे फ़ोटो क्लिक साउंड को आप बंद कर सकते हैं पोको फ़ोन में। तो आज हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ से स्लाइड करते हो ऑल आइकन्स पे आना है। ऑल आइकन्स पे आकर सिंपली आपको कैमरा आइकन्स ओपन करना है। तो जब आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो इसमें साउंड आ रहा है, तो इसको कैसे ऑफ़ करेंगे, तो इस पर जाएंगे। सिंपली फिर आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाकर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको मिलता है शटर साउंड। इसको ऑफ़ करते ही आपका जो कैमरा फ़ोटो क्लिक साउंड है ऑफ़ हो जाएगा और फ़ोटोज़ को आप बिना साउंड के क्लिक कर सकते हैं। देख सकते हैं फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। तो इस तरीके से फ़ोटो क्लिक साउंड को आप इस तरीके से बंद कर सकते हैं और ऑफ़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू। वीडियो शेयर